TSS? Are you prepared with the test? So test will be shared in the group at 4 p.m. Okay, so 4 p.m. I will be forwarding the link, the Google form link. So we will be revising the same topic today for the test so that your test should be good enough. Yes, Amritpal, do you want to say anything? मुझे एक डाउट था जो हमारी वो रिपोर्ट फाइल है ना उसमें जो फर्स्ट एक्टिविटी है उसमें इमेज और जो टेबल है टेबल लेफ्ट पे और इमेज राइट पे है मैं जब मैं इमेज को पी लाइन में लगाया था और जो टेबल है वो नीचे लगा टेबल नीचे आ रहा है इमेज ऊपर आ रहा है तो उसको इकट्ठे कैसे करें एक ही लाइन में हां मेरे को अपनी कोडिंग सेंड करना है विल चेक मैं शेयर कर दूंगा अभी आफ्टर द पीरियड कर देना अभी हम टेस्ट रिवाइज कर ले इफ वी विल बी डन विद द टॉपिक तो वी यू कैन प्रेजेंट ठीक है एक बार पहले मैं टेस्ट रिवाइज करवा लूं देन आई विल लुक टू दैट सो CSS फर्स्टली द फुल फॉर्म ऑफ CSS स्टैंड्स फॉर व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ CSS नो क्या 330 तक कर देना अमृतपाल Yes, Harshit. Cascading style sheet. So CSS stands for cascading style sheet. Why we use CSS or why we need to have the usage of that? हमारा HTML से काम हो रहा था, हमें HTML से बहुत अच्छे से we are designing the web pages and also we are applying the formatting with the help of certain HTML tags. But the code length is very huge in case of the HTML because you are using the same properties and same attributes again and again. So what will happen in that case, the length of the code will get increased. With the help of the CSS, we can reduce that code lines. The more the shorter code will be there, the processing of the page will be more faster. Okay, so in the HTML, you might have noted that same tags has been used again and again h1 aap kitni bar use kar rahe ho aur h1 ka same align attribute you are using everywhere or maybe you are giving the font color of the headings jahan jahan pe bhi aapki headings aa rahi hain aap sab jagah pe heading pe same hi color denge so that means excessive use of heading tag then again and again you are using the font tag so we can restrict the number of tags used in our document with the help of a css Instead of applying so many times the same tag, we can just write that once in the CSS. For example, अगर आप font tag लगा रहे हो और आप अपनी heading के ऊपर property set कर रहे हो and 10 to 12 times you are using the heading tag in your document. So instead of writing font tag 12 times, what you can do, H1 का आप selector बनाओगे CSS में and you will be applying the font properties, whatever the properties you want to apply on the heading. So that means जो आपने formatting properties लगाई हैं वो that you are writing only once, single time you are writing that. So उससे क्या होगा आपके code का coding length reduce हो जाएगा, okay? And obviously अगर हमारी coding length reduced है तो that means हमारा page उतना ही जल्दी faster load होगा. So for that we can have the kinds of CSS that which type of style sheet we are to use. You can have the separate file using the external CSS. अगर आपको उसी डॉक्यूमेंट में बनाना है तो आप इंटरनल सीएसएस यूज कर सकते हो द प्रायोरिटी जिसकी ज्यादा होती है दैट इज द इनलाइन सीएसएस व्हिच इज टू बी यूज्ड इनसाइड द टैग ओनली सो व्हाट इज द एक्चुअल मीनिंग ऑफ स्टाइल शीट इट इज अ फाइल व्हिच कंटेनिंग द फॉर्मेटिंग डिटेल्स व्हिच डिफाइंस द ओवरऑल लुक और ओवरऑल अपीयरेंस ऑफ द डॉक्यूमेंट दैट हाउ यू वांट योर डॉक्यूमेंट टू अपीयर इन द ब्राउजर की क्या उसकी स्टाइलिंग डिटेल्स रहेंगी कैसे आप उसको ओवरऑल प्रेजेंट करना चाहते हैं सो दैट इज बेसिकली रिलेटेड विद द फॉर्मेटिंग पार्ट ओके सो जैसे हमने बात करी कि हम टैग्स यूज करते हैं एचटीएमएल के अंदर सो वी यूज टैग्स फॉर गिविंग द फॉर्मेटिंग बट इन केस ऑफ सीएसएस वी यूज प्रॉपर्टीज फॉर अप्लाइंग द प्रेजेंटेशन इफेक्ट्स और द फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स ओवर टैग्स सो टैग्स इन द सीएसएस विल बी कॉल्ड एज सिलेक्टर It is called as selector. So there are variety of properties in the CSS that you can apply. The advantages. Let's look at the advantages first.
It provides us the wide range of attributes and wide range of formatting properties as comparatively to the HTML. क्योंकि HTML में आपकी कहीं जगह पे जाके restrictions आ जाती हैं, कुछ tag हैं जहाँ पे आप जैसे borders नहीं दे सकते हो और some other things you cannot do, the text decoration different kind के text transformation की जैसे हमने properties करी हैं, so we can't apply these effects in the HTML. So CSS helps us to overcome that thing and it is very easy to understand. Very easy to implement as well. It helps in the loading of the page faster क्योंकि हमारा code हमारा short हो जाता है, reduce हो जाता है, so that's why the page will load faster. So helps in saving the time. You need not to write the same thing again and again. आपको बार बार same चीज नहीं copy करनी पड़ती है. And it gives consistent look to your website. कई बार होता है कि हम multiple tabs use कर रहे हैं. No doubt we want to have the same formatting. बट जब इतना कंबर्सम टास्क हो जाता है और इतनी बड़ी वेबसाइट हमने बना ली है उसमें कहीं ना कहीं पे देयर कैन बी दी चांसेस ऑफ इनकंसिस्टेंसी, देयर कैन बी दी चांसेस ऑफ एरर्स कि आप वहां पे सेम तरह की फॉर्मेटिंग नहीं लगा रहे हो, या आपसे कोई टैग मिस हो गया, या किसी टैग का कोई एट्रीब्यूट आपसे छूट गया बाय मिस्टेक. बट इफ वी आर यूजिंग द CSS वी हैव टू मेक अ सिलेक्टर ओनली वंस एंड वी आर जस्ट अप्लाइंग द कॉमन प्रॉपर्टीज टू दैट सिलेक्टर. And जहां जहां पे जॉन से सिलेक्टर पे हमने प्रॉपर्टीज लगाई हैं दैट विल बी अप्लाइड टू दैट, मतलब वो ओवरराइड हो जाएंगी प्रॉपर्टीज आपकी. तो आपको सिर्फ एक ही जगह पे अपनी प्रॉपर्टी और स्टाइलिंग डिटेल्स रखने की जरूरत पड़ती है. तो दिस वे वी कैन गिव द कंसिस्टेंट लुक. हमें कोई वरीज या टेंशन वाली बात नहीं होती कि हमने जाके देखने की अच्छा ये टैग हमने इस पेज पे भी लगाया था, इस पेज के यहाँ पे बॉटम पे लगाया था, तो वी हैव टू अप्लाई सेम काइंड ऑफ फॉर्मेटिंग. सो वी नीड नॉट टू थिंक ऑफ दैट क्योंकि हमने एक बार सिलेक्टर बना दिया, हमने एक बारी प्रॉपर्टीज लगा दी, अपने आप उसने प्रॉपर्टीज में सिलेक्टर के ऊपर ओवरराइड कर जाएंगे. ओके, द सिंटैक्स हाउ टू राइट द सीएसएस प्रॉपर्टीज. जैसे हम एचटीएमएल में टैग्स बनाते हैं, इन सीएसएस वी हैव टू यूज दैट टैग, बट हियर वी विल कॉल देम एज अ वर्ड सिलेक्टर. आप जैसे एंगुलर ब्रैकेट में लिखते हो H1, यू कीप इट इन एंगुलर ब्रैकेट. एंगुलर ब्रैकेट में लिखने का मतलब क्या होता है कि वो एक टैग है, हमें पता चल जाता है कि जो भी चीज एंगुलर ब्रैकेट में है वो क्या है, दैट इज अ टैग. बट इन CSS द सेम टैग इज टू बी यूज्ड, बट वी डू नॉट पुट एनी एंगुलर ब्रैकेट. वी विल सिंपली राइट H1 एंड देन वी विल पुट अ कर्ली ब्रेस. इनसाइड द कर्ली ब्रेस वी विल स्पेसिफाई द प्रॉपर्टीज एंड द वैल्यूज फॉर द सेम. सो दिस इज कॉल्ड अ सिलेक्टर हियर. सो दिस इज द सिंटैक्स, लुक केयरफुली. H3, जैसे यहाँ पे एक टैग है curly brace और इसके अंदर हम properties देंगे. Properties will get separated by a semicolon. So this way you have to give the properties. H3 color as red, that means the font color, the text color we are specifying from the H3 tag is red. And the font we are giving here Arial. So this is the property and this is the value. प्रॉपर्टी और वैल्यू को सेपरेट करने के लिए वी विल बी यूजिंग द कॉलन सिंबल. प्रॉपर्टीज को सेपरेट करने के लिए वी विल बी यूजिंग सेमीकॉलन. ओके, प्रॉपर्टी की जब भी हमने कोई वैल्यू देनी है तो हमने क्या यूज करना है, कॉलन. अगर हम प्रॉपर्टी को सेपरेट कर रहे हैं तो वी विल बी यूजिंग सेमीकॉलन. एंड वी हैव टू यूज कर्ली ब्रेस इंस्टेड ऑफ द एंगुलर ब्रैकेट्स. सो द कॉम्बिनेशन ऑफ द प्रॉपर्टी नेम एंड इट्स वैल्यू is called declaration. So look at the declaration carefully. Just a second. So this is the declaration. Color, that is the name of a property. Then the color name, this is the value of a property. And the complete thing is called property declaration. The complete thing is called property declaration. How to add the style sheet? अब हम style sheets कैसे include करेंगे अपने web page के ऊपर? The three types of style sheets are external, internal and inline. External means we will be having one separate file that we will link with the HTML file. एक आपका HTML का document बनेगा और एक आपका CSS का document बनेगा and we will link these both the documents using the link tab. Link is an empty tag which is to be used inside the head tab in the HTML file only. Internal style sheet where we will be using all the properties of the CSS in the single document in the HTML document itself under the style tab.
The style tag is to be used under head tag, inline style sheet. So here we are just providing the formatting details along with the HTML tag only. जहाँ पे भी आपका tag body tag के अंदर यहाँ पे भी use कर रहे हो, inside that tag only we will specify the attributes. So we will be using the attribute here, that is the style attribute. तो तीनों में main difference यही है, external में एक separate file बनने वाली है जिसको हम link tag के साथ combine करेंगे, connect करेंगे. Internal style sheet में हम style tag use करेंगे. And in case of inline, we will be using style attribute. Okay, so the precedence priority किस तरह से चलती है? Inline is having the highest priority as comparatively to the internal and external. और external की सबसे last में precedence आती है. So inline will take the precedence over the internal style, and internal will take the precedence over the external styles. Now, inline styles, these are the styles which are to be used within the HTML code of the web page. That's why these are called inline styles. In this, the property declaration should be in the double quotes. And the declaration which is to be specified as the value, that will be the value of style attribute. So, hum kya likhenge? Tag. This is the name of a tag. Then the style. Then the declaration. Declaration means उस particular style की क्या value आ रही है, उस particular property की क्या value आप दे रहे हैं. So declaration यहाँ पे proper रहेगा, property along with its value. For example, h1 is a tag, style is the attribute, and inside it we are giving the property name, color, colon, then property की value. Then अगर आपको multiple properties लगानी है, you can use semicolon to separate the properties, then next property, then semicolon, then next property, and so on. At the end of the last property, you may omit the semicolon, because the last property means it's the termination, it's the final one, right? So look at the coding here. So यहाँ पे हमने CSS जो लगाई है वो हमने table पे लगाई हुई है. तो table पे किस तरह से लगेगी? If we want to set the background color of the web page, अगर पूरे के पूरे web page का background color लगाना है, the property is background hyphen color. Okay, so background hyphen color just simply works the way the bg color attribute works in the body tag. But अभी हम tag से नहीं कर रहे हैं, हम attribute से नहीं कर रहे हैं, हमें CSS लगाना है. अगर आपको specially क्वेश्चन में ही बोला गया कि CSS से ही आपको बैकग्राउंड कलर सेट करना है, the property is background hyphen color, right? Same way if you want to set the font style, font hyphen family. तो हम टेबल का जो कंटेंट है, टेबल के कंटेंट का हम कह रहे हैं कि जो फॉन्ट आएगा दैट विल बी ऑफ एरियल टाइप एंड फॉन्ट स्टाइल इटैलिक. ऑल द टेक्स्ट इन द टेबल विल बी इटैलिक. फॉन्ट वेट बोल्ड, हम उसका वेट बोल्ड रख रहे हैं. फॉन्ट साइज दैट इज 60 पिक्सल. Then coming on to the header row here. Header row में हम content का color जो roll number और name आया है, उनका color we are setting pink and yellow. Next row में जो आपके normal cells बन रहे हैं, normal cell का content हम दे रहे हैं color green and color red. और last वाले cell में देखो TD मानव में we are not giving any color, so that means by default the black color will appear here. So this way. अब देखो आप अगर नॉर्मल HTML से करते हो तो HTML में आप टेबल के अंदर बार बार कंटेंट का कलर नहीं चेंज कर सकते. इट विल नॉट वर्क प्रॉपरली अगर बार बार आप हर टैग के अंदर फॉन्ट कलर लगाओगे तो. कितनी बार ही फॉन्ट टैग यूज करोगे, इट विल नॉट वर्क आइदर. ओके, सो वी कैन गिव द कलर्स इनसाइड द टेबल, डिफरेंट टाइप ऑफ बैकग्राउंड कलर्स, द फॉन्ट कलर्स, द फॉन्ट प्रॉपर्टीज यूजिंग द स्टाइल एट्रीब्यूट, यूजिंग द इनलाइन स्टाइल शीट कंसेप्ट. क्लियर? कैसे लगाना है आपको? सिंपली टैग के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट लगाना है और जो भी प्रॉपर्टी लगानी है. बैकग्राउंड हाइफन विल सेट द बैकग्राउंड कलर, फॉन्ट फैमिली विल सेट द फॉन्ट स्टाइल जैसे आपको इटैलिक देना है. फॉन्ट का वेट कितना रखना है आपको? बोल्ड. आप इसको पिक्सल्स में भी दे सकते हो, अप टू 900 वैल्यू यू कैन गिव हियर, 100 to 900. देन फॉन्ट साइज, वट एवर द वैल्यू यू वॉन्ट टू फिक्स, कीप द साइज ऑफ अ फॉन्ट. कलर रेड, कलर येलो, कलर पिंक मीन्स द टेक्स्ट कलर, कंटेंट का कलर किस कलर में अपियर होगा. सो सी द आउटपुट इज क्लियर. एनी डाउट?
हमने बैकग्राउंड कलर के लिए लगाया हुआ है यहाँ पे बैकग्राउंड हाइफन कलर, देन नीचे हमने फॉन्ट फैमिली वगैरह सब कुछ सेट करा, तो सबका सेम एंटायरली आ रहा है। और इवन इन एवरी सेल, चाहे वो हेडर सेल है चाहे वो आपका नॉर्मल सेल है, उसके अंदर हम डिफरेंटली कलर्स कंटेंट को दे रहे हैं यूजिंग द कलर प्रॉपर्टी। एनी डाउट टिल नाउ? यस बच्चे, एनी डाउट? यहां तक सबको क्लियर है? द नेक्स्ट, इंटरनल स्टाइल शीट्स। इंटरनल स्टाइल शीट्स, एज आई टोल्ड यू, वी हैव टू यूज अ स्टाइल टैग इंस्टेड ऑफ स्टाइल एट्रीब्यूट। अब हम क्या यूज करेंगे? स्टाइल टैग यूज करेंगे, विच इज टू बी यूज इनसाइड द हेड टैग इन द एचटीएमएल फाइल ओनली। सो दीज टैग्स आर ऑल्सो कॉल्ड एम्बेडेड स्टाइल्स। इंटरनल स्टाइल शीट्स को और क्या कहते हैं? एम्बेडेड स्टाइल्स। दिस कैन बी द वन मार्क क्वेश्चन इन द एमसीक्यू। ओके, सो इन दिस टैग वी कैन हैव द different kind of values, different kind of you can say the properties we can use. Now style tag open kiya, style tag ko close kiya, so this will form the container tag inside the head tag. You have to start the head tag, jaise aap head ke andar kya dete ho, title tag dete ho, the same way we have to give the style tag and we have to make it a container tag. Style type equal to text slash css, jaise kal humne audio video mein kya kiya tha, type equal to ऑडियो स्लैश उसकी एक्सटेंशन, वीडियो स्लैश एक्सटेंशन, क्योंकि किस तरह का डॉक्यूमेंट हम क्रिएट कर रहे हैं या किस तरह का डॉक्यूमेंट हम लिंक कर रहे हैं, सेम वे वी आर गोइंग टू क्रिएट द डॉक्यूमेंट टाइप ऑफ सीएसएस, सो दैट्स व्हाई वी विल बी स्पेसिफाइंग द टाइप कैन बी आइदर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट और इट मे बी अ सीएसएस डॉक्यूमेंट। ओके, सो स्टाइल टाइप इक्वल टू टेक्स्ट और सीएसएस। नाउ लुक एट द प्रॉपर्टीज, सो स्टाइल टाइप इक्वल टू टेक्स्ट और सी एस एस, देन टेबल के अंदर हम लगा रहे हैं। यहाँ पे देखो पहली वाली एग्जाम्पल में क्या था कि हम टेबल के अंदर सी स्टाइल एट्रीब्यूट बना रहे थे, हमने साइड बाय साइड जहां पे टैग ओपन किया वहीं वहीं पे प्रॉपर्टी लगाते गए और वहीं वहीं पे उसकी डिस्क्रिप्शन देते गए। इन केस ऑफ इनलाइन टेबल की नॉर्मल कोडिंग करी है अब हमने यहाँ पे, और टेबल की सी एस एस हमने सारी हेड टैग में दे दी है यूजिंग अ स्टाइल टैग। तो टेबल लगाया, टेबल यहाँ पे क्या बना है? एज अ सिलेक्टर। नाउ टेबल इज अ सिलेक्टर हियर। फॉन्ट फैमिली, फॉन्ट स्टाइल, फॉन्ट वेट, फॉन्ट साइज एंड कलर ब्लू, मतलब टेबल के ऊपर ये हमने सारी प्रॉपर्टीज लगा दी। टी एच के लिए आपने यहाँ पे सेपरेट लगा दिया कि जो हेडर रो है उसका कलर रेड आए और जो नॉर्मल रोज है आपकी नॉर्मल रो में कंटेंट क्या है? ग्रीन कलर। तो दिस वे आप उस चीज को अवॉइड कर सकते हो कि आपको इतना हॉच पॉच और कंबर्सम टास्क बन गया। You can simplify it and put all the necessary formatting details inside the style tag. Then, तो ये सारा हमारा internal में काम हो रहा है। Table की normal clean coding you can say, पूरी की पूरी neat and clean coding आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपने कुछ बीच में attributes का कोई ऐसे गन नहीं पड़ा है या कोई आपने properties का कुछ नहीं किया हुआ। Simple एक neat and clean coding of table is appearing and all the properties are on the header side. Okay. सो दिस विल टेक द प्रॉपर्टीज, वो सिलेक्टर मैच करेगा, जो भी सिलेक्टर उसको सेम नेम का मिल रहा है उसके ऊपर वो प्रॉपर्टीज को अप्लाई कर देगा। अब जैसे यहाँ पे इन्होंने क्या बोला था कि जो हेडर रो है उसका कलर रेड है, सो सी इन द आउटपुट हेडर कलर को उसने अपने आप रेड कलर ओवरराइड कर दिया एंड द नॉर्मल टी डी के ऊपर कंटेंट हमारा ग्रीन कलर में शो हो रहा है। सो दिस इज इंटरनल, क्लियर है? Now let's look at the various properties और किस properties की क्या क्या values होती हैं। ये properties आपको मैंने पहले भी बोला था practice से ही आएंगी, you have to learn। और अगर table बना के learn करोगे तो properties आपके लिए भी easy रहेंगी learn करने के लिए और differentiate करने के लिए कि किस property से क्या output आने वाला है, क्या property क्या perform करेगी। Okay, so make a table for understanding the concept of all the properties, different kind of properties। क्योंकि फॉन्ट की प्रॉपर्टीज अलग हैं, टेक्स्ट के लिए प्रॉपर्टीज कुछ अलग हैं, बॉर्डर की अलग है, सो दैट्स व्हाई वी हैव टू मेक अ टेबल। नाउ फर्स्टली प्रॉपर्टीज फॉर द कलर्स, इफ यू वांट टू गिव द टेक्स्ट कलर और इफ यू वांट टू गिव द बैकग्राउंड प्रॉपर्टीज, कि वेब पेज के बैकग्राउंड पे, अब जरूरी नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ बैकग्राउंड अगर हम बात करें तो सिर्फ वेब पेज का ही बैकग्राउंड होगा, इट कैन बी द बैकग्राउंड ऑफ एनीथिंग, चाहे आप हेडिंग का बैकग्राउंड बना रहे हो,
आप किसी पर्टिकुलरली पैराग्राफ का बैकग्राउंड बना रहे हो, किसी भी चीज का बैकग्राउंड बना सकते हो इंस्टेड ऑफ मेकिंग द कंप्लीट वेब पेज बैकग्राउंड, टेबल का बैकग्राउंड सेट कर सकते हो, ठीक है। सो कलर, इट विल सिंपली सेट द फोरग्राउंड कलर, फोरग्राउंड कलर मीन्स द टेक्स्ट कलर, राइट। तो कलर कॉलन कलर का नेम, इंस्टेड ऑफ कलर नेम यू कैन गिव अ हेक्साडेसिमल कोड हियर। बैकग्राउंड हाइफन कलर यूज टू सेट द बैकग्राउंड कलर फॉर एन एनी एलिमेंट, एलिमेंट मतलब किसी भी टैग का बैकग्राउंड कलर बना सकते हैं। जैसे हमने हेडिंग बनाई थी तो हम हेडिंग के पीछे कलर देना चाहते हैं, बैकग्राउंड कलर सेट करना चाहते हैं, तो आप हेडिंग में बैकग्राउंड हाइफन कलर लगा दो। अगर आपने कोई पैराग्राफ बनाया तो पैराग्राफ के पीछे बना दो, लिस्ट बनाई है तो लिस्ट के पीछे बना दो बैकग्राउंड, ओके। सो बैकग्राउंड हाइफन कलर, अगेन यू हैव टू गिव द कलर नेम और यू कैन गिव द कलर कोड। बैकग्राउंड हाइफन इमेज, नाउ इंस्टेड ऑफ कलर एट द एंड ऑफ एट द बैकग्राउंड ऑफ अ पर्टिकुलर टैग, आप किसी भी पर्टिकुलर पैराग्राफ के पीछे हेडिंग के पीछे इमेज भी लगा सकते हैं कि आगे आपका कंटेंट शो है और पीछे आपने कोई इमेज लगा रखी है किसी पर्टिकुलर इतने ही पैनल पे। जैसे अगर वेबसाइट बना रहे हो तो वेबसाइट में आपने एक हेडर का एक लोगो लगाया हुआ है, लोगो साइड पे आ रहा है लेकिन पूरे पैनल पे एक क्लीन एक इमेज आ रही है, दैट इज टू बी रिपीटेड ऑन एवरी पेज। तो आपको हर पेज पे कोडिंग लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप लिंक कर दो सीधा, लिंक टैग के साथ उसको एक्सटर्नल सीएसएस में डालो एंड यू कैन लिंक इट, इट विल ऑटोमेटिकली अप्लाई ऑन टू ऑल दी पेजेस और वो पूरा का पूरा पैनल सेम बनेगा फॉर एवरी वेब पेज, ओके। सो इमेज कैसे लगानी है, द सिंटैक्स इज बैकग्राउंड हाइफन इमेज कॉलन URL, URL के अंदर राउंड ब्रेसेस में आपको URL ऑफ द इमेज, पाथ ऑफ द इमेज इज टू बी डिफाइंड हियर। सो द फुल पाथ इज टू बी गिवन, जैसे हम राइट क्लिक करके ब्राउजर में कॉपी करते हैं द सेम वे यू हैव टू टेक अ पाथ, ओके। उसके पहले क्या लगाना है, बैकग्राउंड हाइफन इमेज कॉलन URL, URL के अंदर डबल कोट्स में यू हैव टू राइट द पाथ ऑफ द इमेज। अब आपने इमेज लगा ली है, वेदर यू वॉन्ट योर इमेज टू बी रिपीटेड और नॉट, क्योंकि इमेज के जितनी पर्टिकुलरली अपनी हाइट और विड्थ है सिर्फ उतनी ही आपकी स्क्रीन पे या उतने ही उस पर्टिकुलर टैग के ऊपर अपीयर हो। लेकिन अगर आपका टेक्स्ट बहुत ज्यादा लेंथी है या वेब पेज बहुत ज्यादा लेंथी है, इमेज ने अपनी हाइट विड्थ के अकॉर्डिंगली अपनी स्पेस कंज्यूम कर ली, उतनी स्पेस पे वो विजिबल होके सेट हो गई, लेकिन जो बाकी का कंटेंट आ रहा है या बाकी का पेज आ रहा है वो सारा ब्लैंक आ रहा है, तो यू कैन रिपीट दैट इमेज हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली कि आपको कितने सेक्शन पे अपनी इमेज को दोबारा से रिपीट करना है या नहीं करना है, दैट विल डिपेंड, ओके। सो यू कैन रिपीट द इमेज हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली, द वैल्यूज फॉर द रिपीट प्रॉपर्टी रिपीट एक्स, दिस मीन्स जो आपकी इमेज है जैसे ये इमेज है इट विल गोइंग टू रिपीट ऐसे हॉरिजॉन्टली, इट विल नॉट कम वर्टिकली। नीचे सारा खाली है, नीचे आपका ब्लैंक व्हाइट पेज ही है लेकिन ऊपर इतने सेक्शन में आपके पास इमेज अपीयर हो रही है। रिपीट वाई मीन्स हॉरिजॉन्टली खाली है, वर्टिकली आपकी इमेज नीचे को रिपीट कर रही है। अगर आप सिंपल रिपीट दे रहे हो वैल्यू, दैट मीन्स पूरा कंटेंट कवर करेगा हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली, हर जगह पे आपके पास इमेज अपीयर होगी। नो रिपीट ब्लैंक पेज, नो इमेज जितनी उसकी एक बार रिपीट हो गई है उसके बाद वो रिपीट नहीं करेगा। वन टाइम उसने जितनी अपनी हाइट और विड्थ के अकॉर्डिंग उसका साइज था उतनी उसने वहां पे जगह लेके आपको पिक्चर डिस्प्ले कर दी है, बट द रेस्ट ऑफ द कंटेंट विल बी प्ले, सो वी आर नॉट रिपीटिंग अवर इमेज एट ऑल। सो दीज आर द प्रॉपर्टीज विच आर रिलेटेड टू द कलर एंड द बैकग्राउंड रिलेटेड। नाउ फॉन्ट रिलेटेड प्रॉपर्टीज, फर्स्ट इज फॉन्ट फैमिली। फॉन्ट फैमिली मीन्स द स्टाइल ऑफ अ फॉन्ट, जैसे हम फॉन्ट फेस सेट करते थे the same way in a css we can set the style for a font using the property font hyphen family। ab agar aap font family mein de rahe ho aur in case wahan pe aapke paas font available hi nahi hai browser ke andar, you can specify 2 to 3 fonts together। agar aap 2-3 fonts de rahe ho to firstly your browser will prefer the first font, agar wo first font aapke browser mein available nahi hai so it will look for the second font, agar wo bhi available nahi hai it will go on to the next। अगर आपने फॉन्ट से सिर्फ 2 या 3 स्पेसिफाई करे हैं तो अगर उनमें से कोई फॉन्ट ब्राउजर को नहीं मिल रहा इन दैट केस ब्राउजर विल टेक इट्स ओन फॉन्ट, जो ब्राउजर का अपना डिफॉल्ट फॉन्ट होगा उस फॉन्ट में आपका वेब पेज का कंटेंट डिस्प्ले हो जाएगा, राइट। अगर आपके पास मल्टीपल वर्ड्स है तो यू कैन पुट डबल कोट्स फॉर गिविंग द फॉन्ट वैल्यू। नेक्स्ट द फॉन्ट स्टाइल,
in which style you want your font is to be displayed. So you can display the normal, जैसे normal एक font का अपना style होता है, so it will be performing like that. Italic कर सकते हैं और oblique दे सकते हैं. So these are the three values for the font style property: italic, normal, oblique. Now font variant. You want your font to appear in the normal font or the small caps. So इसकी दो ही values हैं font variant की, normal and small caps. I hope you are learning the properties side by side, because the today's test will be purely on this properties or kis property ki kya value hai, because the test is today test is objective type MCQ based questions hai, to usme properties aur properties ki values bhi zyada hongi. So learn them side by side, font style ki kya property hai aur values kya aa rahi hain, font variant property ki kaun kaun si values hai. To small caps aapko kuch is tarah se dikhai dega. Next is the font weight. This is used to specify the thickness of the font. जो आप कह लो कि कितना आपका heavy दिखे font. So the values can be range from 100 to 900. यहाँ पे आपने pixel word use नहीं करना. Automatically 100 to 900 means it is picking up a pixel value. Okay. Apart from 100 to 900, अगर आप इसमें से कोई value नहीं दे रहे हो, you can even give the word bold. Right? Then font size. जैसे हम font tag के अंदर size set करते थे, the same way we can set the size of a font in the web page. और a particular element के ऊपर भी आप font tag font property लगा सकते हो. तो कितने pixels से आपको value set करनी है, so this way you can set. Now apart from the pixels, there are some different units कि हम कौन सा unit depict कर रहे हैं अपना font size देने के लिए. आप percentage में दे सकते हो, पिक्सल्स में दे सकते हो, em में दे सकते हो, देन पॉइंट साइज pt, मतलब इनस्टेड ऑफ px यू कैन गिव 30 पॉइंट्स, 42 पॉइंट्स, लाइक दिस यू कैन गिव अ पॉइंट आल्सो. नाउ 1 पॉइंट मतलब 1/72 ऑफ एन इंच. पिक्सल का मतलब क्या होता है, सिंगल डॉट ऑन अ स्क्रीन. सो m मींस इक्वल टू द फॉन्ट साइज ऑफ द करंट फॉन्ट परसेंटेज रिलेटिवली, जैसे हम HR में परसेंटेज लगाते हैं कि परसेंटेज कैलकुलेट कर ले, उतने नंबर ऑफ पिक्सल्स की वैल्यू कैलकुलेट होके आपके पास आ जाती है. द सेम वे इट वर्क्स हियर आल्सो. सो यू कैन यूज एनी प्रॉपर वैल्यू, सॉरी द यूनिट फॉर गिविंग द फॉन्ट साइज. लुक हाउ टू गिव, कोई भी सिलेक्टर बनाओ, स्टार्ट भी कर ली ब्रेस, फॉन्ट साइज, फॉन्ट. अच्छा एक बात और, जब मैं कॉपीज चेक कर रही थी ऑफ दिस चैप्टर, सो मेनी स्टूडेंट्स आर राइटिंग लाइक दिस फॉन्ट साइज फॉन्ट फैमिली, हाइफन बीच में डाल ही नहीं देते. That is not a property. वो तो आप describe कर रहे हो उस चीज को, especially in the question of text properties. Notebook में आपने text properties लिखे हैं तो सब बच्चों ने ऐसे, या तो किसी ने एक बच्चे से copy लेके सबने copy किया हुआ है, तभी सबका ही wrong है. Text transform. What is text transform? Is text hyphen transform. Clear है? तो property properly लिखो, उसके अंदर hyphen आना है. जैसे font hyphen size. Font hyphen family, text hyphen decoration, text hyphen indent. It's not text indent. Clear? So this was the main mistake while I came across while checking the notebook. So ये बहुत बच्चों का था, maybe copy किया हुआ था, I don't know. Okay, so look at one question here. आपको ये यहाँ पे heading दिया है quote of the day. I think we have done this example in the class also. Practically भी हमने ये चीज करी थी. ये एक नीचे quote दिया हुआ है which is coming in the blue color. Now here the properties are there. Heading quote of the day है. Heading पे क्या क्या आपने properties लगाई हैं. Then P tag जो नीचे paragraph form में given है, उस पे हमने क्या क्या properties लगाई हैं. So you will get the answer like this. I hope it's clear. Style tag के अंदर H1 और P को selector बनाया. नीचे body के अंदर एक neat and clean coding करी हुई. कुछ नहीं लगाया, कोई attribute नहीं use किया हुआ. Is it clear? ये एग्जाम्पल सबको क्लियर है? फॉरग्राउंड कलर, फॉरग्राउंड कलर मतलब टेक्स्ट कलर. बैकग्राउंड कलर होता है जो पीछे वाला कलर होता है, फॉरग्राउंड मतलब जो आगे वाला कलर, टेक्स्ट का कलर ऊपर आ रहा है जो. जैसे हम बॉडी में करते थे, बॉडी बीजी कलर, बॉडी टेक्स्ट. टेक्स्ट एट्रीब्यूट क्या करता था, टेक्स्ट का कलर सेट करता था. सेम वे सीएसएस में इंस्टेड ऑफ टेक्स्ट द प्रॉपर्टी नेम इज कलर, कलर कॉलन, फिर कलर जो भी आप वैल्यू देना चाहते हैं. राइट, नाउ द टेक्स्ट रिलेटेड प्रॉपर्टीज.
टेक्स्ट हाइफन इंडेंट, ओके इट्स नॉट अ टेक्स्ट इंडेंट. आप कितना इंडेंट सेट करना चाहते हैं? टेक्स्ट हाइफन इंडेंट. टेक्स्ट हाइफन अलाइन, क्या वैल्यू सेट करना चाहते हो? लाइन करना चाहते हो लेफ्ट राइट सेंटर और जस्टिफाई. टेक्स्ट हाइफन डेकोरेशन, यू वॉन्ट टू गिव वैल्यू डेकोरेशन समथिंग टू अ टेक्स्ट, द वैल्यूज आप अंडरलाइन कर सकते हैं, ओवरलाइन ऊपरलाइन कर सकते हैं, ब्लिंकिंग टेक्स्ट बना सकते हो. तो ब्लिंकिंग टेक्स्ट नहीं लिखना, ब्लिंकिंग लिखने है अकेला प्रॉपर्टी. लाइन थ्रू टेक्स्ट मतलब जैसे स्ट्राइक, एचटीएमएल में हमारे पास टैग होता था स्ट्राइक, मतलब काट के आएगा टेक्स्ट. सिमिलरली सीएसएस में लाइन हाइफन थ्रू, लाइन थ्रू टेक्स्ट यहाँ पे डिस्क्रिप्शन गिवन है, वैल्यू क्या आनी है? लाइन हाइफन थ्रू. ओके सो दिस विल स्ट्राइक द टेक्स्ट. वर्ड हाइफन स्पेसिंग, कितने आप स्पेसिंग छोड़ना चाहते हो बिटवीन द वर्ड्स, यू कैन गिव इन द पिक्सल्स. देन लेटर हाइफन स्पेसिंग, पर्टिकुलरली हर करेक्टर के बीच में कितनी स्पेस आए, वी कैन सेट इट यूजिंग अ लेटर हाइफन स्पेसिंग. टेक्स्ट हाइफन ट्रांसफॉर्म, द वैल्यूज अपर केस, इट विल कन्वर्ट ऑल द टेक्स्ट टू द अपर केस, लोअर केस, कैपिटलाइज मतलब हर वर्ड का फर्स्ट लेटर विल बी कैपिटल, नन नो ट्रांसफॉर्मेशन व्हेन यू वांट टू अप्लाई. दीज आर द टेक्स्ट रिलेटेड प्रॉपर्टीज, टेक्स्ट इंडेंट, टेक्स्ट हाइफन अलाइन, टेक्स्ट हाइफन डेकोरेशन, वर्ड हाइफन स्पेसिंग, लेटर हाइफन स्पेसिंग, टेक्स्ट हाइफन ट्रांसफॉर्म. क्लियर है? यस जसलीन. मैम मैंने एक्टिविटीज के बारे में एक चीज पूछनी थी. मैम मैंने पूछना था, जैसे आपने जो थर्ड एक्टिविटी में हेडर रो का कलर दिया हुआ है येलो एंड पिंक, मैम उसमें से हमने येलो लगाना है या पिंक लगाना है, दोनों इकट्ठे कैसे लगाएंगे? Maybe it will be given for the different cells. Header row का कितने उसमें कॉलम है? दो कॉलम्स आ रहे हैं. How many columns are there? तो जैसे इस वाले अभी एग्जाम्पल में आया था कि हमने हेडर रो में दो डिफरेंट कलर सेट करे हुए थे, तो वो फर्स्ट सेल का अलग था, सेकंड सेल का अलग था. अच्छा, मतलब दोनों सेल्स में हमने डिफरेंट डिफरेंट लगाने हैं. इसलिए जैसे अभी जो एग्जाम्पल निकली है वो सेम एग्जाम्पल वही थी, राइट? थैंक यू मैम. ओके बच्चे, सो द बेल हैज गोन बट वी हैव स्टिल लेफ्ट विद द एक्सटर्नल स्टाइल शीट कंसेप्ट. आई होप आप टेस्ट में इसको रिवाइज कर लोगे. यस मेहुल. मैम जो आप कह रहे हो कि एक सेल में पिंक करना है एक में येलो, तो वो तो सीएसएस का कांसेप्ट होगा. इट्स नॉट अ कंपल्शन, आप चाहे एक कलर रख लो. अगर आपको डिफरेंट दो सेल्स नहीं बनाने हैं, यू वांट टू मेक इट अ कंसिस्टेंट लुक, तो आप उसको एक ही रख लो, टीएच में लगा लो, ठीक है? नहीं तो उसकी टीआर में लगा दो. टीआर पे लगाओगे वो तो फिर सारी टीआर पे लग जाएगा, क्योंकि अगर हम सीएसएस से कर रहे हैं तो. अगर आप एचटीएमएल में करो फिर तो वहां पे लिखा है कि एचटीएमएल कोडिंग करनी है बस, तो फिर एचटीएमएल से टीआर में लगा दो. फिर आप टी आर बीजी कलर सेट कर. यस मैम, अकेला पिंक रख लेते हैं. यस ओके मैम. ओके यस अमृतपाल. मैम आपने ना क्या एक्टिविटी 3 में कलर दिया हुआ लाइट एक्वा, मैम उसमें सब कुछ क्लियर ही नहीं हो रहा. एक्वा रख लो उसको, डोंट टेक इट लाइट एक्वा. अगर नहीं विजिबिलिटी प्रॉपर आ रही, एक्वा रख लो. ओके मैम. ओके सो इन दी नेक्स्ट क्लास, जब भी हम दोबारा सी एस एस की रिविजन करेंगे, सो वी विल गो थ्रू द एक्सटर्नल स्टाइल शीट ऑल्सो. अभी टेस्ट के लिए उसको रिवाइज कर लेना. ओके एंड द टेस्ट लिंक आई एम गोइंग टू शेयर आपको 4 बजे से 2-3 दिन पहले कर दूंगी. ओके एंड मेक श्योर विद इन 30-35 मिनट्स आप टेस्ट को अटेम्प्ट कर लोगे, बिकॉज आई हैव टू क्लोज द लिंक ऑल्सो, राइट? And don't be absent. All of you have to give the test. मैंने specially attendance check करने के कितने बच्चों ने test attend करा. जिनकी absentees में name होंगे, I'm going to call the parents. मैंने बताने intimate तो करना ही पड़ेगा कि you people are not giving it. In case. Right?